जयपुर में रेलवे की ओर से बाल अधिकार और संरक्षण विषय को लेकर 2 दिवसीय कार्यशाला आयोजित की जा रही है। रेलवे सुरक्षा विभाग और अन्य संस्था की ओर से आयोजित हो रही कार्यशाला में चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड डीलिंग विद रेलवेज विषय पर विभिन्न सत्रों में व्याख्यान दिए जा रहे हैं। इस मौके पर रेलवे के जीएम राजेश तिवारी, आईजी आरपीएफ एस मयंक सहित अन्य अधिकारियों ने भाग लिया। रेलवे के आईजी एस मयंक ने बताया कि बच्चों के भविष्य को किस प्रकार सुरक्षित रखा जाए और बच्चों की आज की क्या आवश्यकता है, इसको लेकर कार्यशाला में विचार विमर्श किया गया। कार्यशाला का समापन आज होगा। बच्चों के भविष्य को कैसे सुरक्षित रखा जाए, उनको कैसे, जो खोए बच्चे हैं, जो दुर्भाग्यपूर्णवश अपने घर से अलग हो जाते हैं और चाइल्ड लेबर मार्केट में पाए जाते हैं, उनका शोषण होता है, उनको किस तरह से रेस्क्यू और रिलीफ पहुंचाया जाए, उस पर यह वर्कशॉप हम लोगों ने आयोजन किया है प्रयास के साथ मिलकर। आशा करता हूं कि जो डेलिब्रेशंस होंगे इस पर, उसको हम अच्छे से कार्यान्वयन कर सकेंगे और अपने स्तर पर जितना हम कर सकते हैं वो ज़रूर करेंगे। कर्नाटक के माध्यम से यह दिखाने का ये हम लोगों ने प्रयास किया है कि बच्चों की आवश्यकताएं क्या है और समाज एज अ होल, सोसाइटी एज अ होल को हमको किस तरह से, इस तरह के दुर्भाग्यपूर्ण, इस तरह से अनफॉर्चुनेट चिल्ड्रन को किस तरह से हम लोग उनको मेन स्ट्रीम में लाने के लिए किस तरह हम लोग को मेहनत करना है और एक एक व्यक्ति की क्या जिम्मेदारी बनती है, उस पर हम इस पर हम लोग आज चर्चा कर रहे हैं।